गाइस, आप सभी को कुछ आवाज आ रहा है? मेरा घर में कहाँ घुस गया है? सुनाई दे रहा है? तो गाइस खोजते हैं। इधर से ही आवाज आ रहा है। यहाँ इन्वर्टर वगैरह रखा हुआ है, कहाँ मैं खोजूं? इसके अंदर में हो सकता है, लेकिन यहाँ इतना तार है ना कि हमको डर लग रहा है। यहाँ उठकने पटकने का मन नहीं कर रहा है। पता नहीं, देखिए अभी चुप हो गई। क्या है कि यहाँ हिलाए ना थोड़ा सा, इसको इधर किए तो चुप हो गई। चुप हो गया कि हो गई, पता नहीं क्या चीज़ है। अब इसके नीचे है तो भी मुझे डर लगेगा, क्योंकि यहाँ इतना सारा तार है, स्विच है, इधर इन्वर्टर है। तो कैसे मैं खोजूं? और कितना ज़्यादा रो रहा है। इसके नीचे तो नहीं है कि यहाँ फ्रिज के अंदर है? नहीं, इधर ही है। सुनाई दे रहा है? आप चुप हो जाती है। चुप हो जाता है कि जाती है? अरे बाबा, निकल जाओ मेरे घर से। आई माँ, हमको डर लगता है। इतना सारा तार है ना कि डर लगता है। यहाँ इन्वर्टर रखा हुआ है, देख सकते हैं। यहाँ इतना सारा स्विच है और इधर भी तार है, कहीं करंट लग जाएगा तो हमको नहीं पता। इधर खींच खाच दूंगी, खराब कर दूंगी मैं ये सब। और इसको मैं कर भी नहीं सकती। रुकिए रुकिए रुकिए, हमको कुछ दिखा। हाँ, दिखा दिखा दिखा। वेट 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 वेट। और कैसे निकालेगा? इस वही है, यहाँ पर दिख रहा है आप सभी को। देखिए, ये देखिए। हाँ, यही है। तो झाड़ू से मैं निकालती हूँ। इसके नीचे दब गई गैस, मुझे दिखी थी, ये दिखा था। इसके नीचे दब गई। मर तो नहीं ये? हट तरीके, नहीं हो पाएगा इसको ये करना। पूरा तार खराब हो जा रहा है। लग रहा है मर गई, पिसा गई। हट। ओहो, अब आवाज़ नहीं आएगा क्योंकि वो इसके नीचे दब गई थी। मैं ऐसा करके खींची ना तो एकदम दब गई, मर गई। अब नहीं आएगा इसका आवाज़, देखिएगा। छोड़ देते हैं। अभी झाड़ू पोछा किए हैं, लेकिन इधर ऐसा कोचा कोचा नहीं ना झाड़ू घुसता है, और बार बार इसको नहीं कर सकते हैं, खराब हो जाता है इसके वजह से। तो चलिए, कोई बात नहीं।